तक ब्रेड दाना खावे बढ़िया, इनकी पुण्य भी करना चाहिए आदमी ने। और जानवरों का ध्यान विशेष रखना चाहिए। अपने हिंदू धर्म में बहुत सी बातों का ध्यान है। जो जानवर होते हैं उनकी देखभाल करना और करना। और प्लीज वीडियो को सपोर्ट करो, प्लीज लाइक चैनल सब्सक्राइब कर लो, चैनल लाइक करना, वीडियो शेयर करना, वीडियो प्लीज हाथ जोड़ के विनती। जय श्री राम। इतनी मदद आपकी मदद से होगा।